बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और दुआ है अल्लाह पाक से कि वो हम सब पे अपना फजल करम बनाए रखें। इलाही आमीन। जनाब, आज हम बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड इशू, जो कि आजकल के मौसम का तो एक बहुत बड़ा इशू है, लेकिन इस इशू में, इस बीमारी में, ये जो तकलीफ़ हैं, इनमें किसी मौसम की कैद नहीं है। ये 12 महीने भी चलते हैं जिन लोगों को होते हैं। मैं बात कर रही हूँ खांसी, ज़ुकाम, बलगम, अस्थमा, दमा जो उसको कहते हैं, और उसके बाद केरा जिस पड़ता है, कुछ लोगों को केरा आता है, मतलब कुछ इस तरह का कहा जाता है। तो ये तमाम की तमाम जो प्रॉब्लम्स हैं, ये आजकल के मौसम में तो खैर बहुत ज़्यादा हैं। तो मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा मेथड, नहीं, एक ऐसी चीज़, दो मेथड के साथ। मेथड दो होंगे अपने हिसाब से, जो आपको जो है ना बेहतर लगे, जो आपके लिए सूटेबल हो, वो आप कर लीजिएगा। चीज़ एक ही है। तो चलिए इस मैजिकल सी रेमेडी की तरफ चलते हैं। इससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ लगे बेल आइकन को भी ऑल पे कर दीजिएगा। इससे मेरी अपकमिंग वीडियोस की जो नोटिफिकेशंस हैं वो आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। अच्छा जी, आज की जो इस मैजिकल इंग्रेडिएंट के बारे में जो बात हो रही है, उसका नाम है बड़ी इलायची। इसको काली इलायची भी बोला जाता है, होती नहीं है वैसे काले कलर की, लेकिन कहा जाता है, और ब्लैक कार्डमम। ठीक हो गया। अब ये जो बड़ी इलायची है, ये क्वीन ऑफ स्पाइसेस कहलाती है। ज़रा शेप में भी वैसी होती है, नॉर्मली स्पाइसेस से थोड़ी बड़ी भी होती है, इसलिए इसको क्वीन माना जाता है। ठीक हो गया। इट हैज़ एसेंशियल मिनरल जिसका नाम है पोटासियम, वो इसके अंदर मौजूद होता है, और जिसके थ्रू हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो इम्प्रूव होता है। ये अस्थमा को, वूपिंग कफ जिसको काली खांसी बोला जाता है, उससे निजात दिलाने में जो है ना वो हमारी हेल्प करती है। इसके अलावा जो हार्ट डिजीज़ हैं उनकी प्रिवेंटेशन जो है ना वो इसके थ्रू होती है। ठीक हो गया। तो मेन जो इसमें हो गया कि ये अस्थमा और कफ वगैरह के लिए जो है ना वो बेस्ट है। तो मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से आप इस बड़ी इलायची का इस्तेमाल करके सांस से रिलेटेड, खांसी से रिलेटेड कोई भी इशू अगर आपको है, खुदा न खास्ता, तो आप किस तरह से उससे निजात दिला हासिल कर सकते हैं। सॉरी। अच्छा, आपने करना क्या है, पहला जो तरीकाकार है उसमें आपने करना ये है कि आपने एक जो है वो बड़ी इलायची वो ले लेनी है, एक पीस। ठीक है। महारानी साहबा को एक को आपने ले लेना है, और आपने 1.5 कप जो पानी है उसमें आपने एक इसके यूँ इस तरह से जो अंदर के दाने हैं इनको निकाल करके और ऐसे पूरे का पूरा फेंक देना, यानी दाने भी अंदर डाल लीजिएगा और ये छिलका भी अंदर डाल लीजिएगा। पूरे के पूरे को इसको आपने इसमें 1.5 कप पानी में रख देना। उसके बाद 5 से 7 मिनट आपने इसको पकाना है, और मीडियम आंच पे। तो ये जो 1.5 कप है वो 1 कप रह जाएगा, और हमारा ज़बरदस्त सा कहवा तैयार हो जाएगा। अब उसके साथ आपने क्या करना है, अगर तो आप इसको खाली पी जाएं गटागट तो भी आपकी मर्ज़ी है, लेकिन इसके साथ आपको चाहिए होगा हनी। अब हनी करता क्या है, ये जो है ना ये हमारे लोअर ब्लड प्रेशर का जो इशू होता है उसको बेहतर करता है, हेल्प करता है कोलेस्ट्रॉल को इम्प्रूव करने में। ये गुड सोर्स ऑफ एंटीऑक्सीडेंट होता है, एंटीबैक्टीरियल होता है, और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती हैं इसके अंदर। ये हमारे जो वुंड्स होते हैं, यानी जो हमारे ज़ख़म होते हैं, उनको हील करने में हेल्प करता है। ये इसको ये करता है, हमारे जो इम्यूनिटी है उसको ट्रीट करता है कफ के ख़िलाफ़। ठीक हो गया। तो मतलब ये भी हमें, क्योंकि स्किन से रिलेटेड इसकी बेनिफिट्स और हैं, इसको खाने से जो है वो इसके बेनिफिट्स और होते हैं, लगाने से और होते हैं। तो डेफिनेटली ये नहीं कि मतलब अलग अलग जो है ना वो होते हैं, लेकिन बात ये है कि इसमें इतनी ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इतने ज़्यादा इनके बेनिफिट्स होते हैं कि मतलब वो लगाने में स्किन के हिसाब से अपर डायरेक्शन, अपर जो लेयर होती है उसमें हेल्प करते हैं, और इनर जब हम इसका यूज़ करते हैं, जब हम इसको खाते हैं, देन इसका यूज़ जो है ना इसके बेनिफिट्स चेंज हो जाते हैं। तो आपने जो कावा जब बना लेना है, तो अगर तो आप इसको खाना चाहें
तो आप जो हैं वो अगर मतलब इसमें डालना चाहें देन आप 1 चम्मच इसमें डालकर तो पीजिए, अदरवाइज़ ये आपने खाली इसको कहवा बनाकर पी जाना है। सेकंड जो स्टेप है, जो सेकंड मेथड है, उसमें आपने क्या करना है कि आप इसको जो काली इलायची के जो दाने हैं, या तो इनको आप वैसे खा लीजिए और ऊपर से थोड़ा सा शहद जो है ना वो ज़ुबान पे लगा के मतलब लिक कर लीजिए, या फिर इसका पाउडर बना करके रख लीजिए और उसमें थोड़ा सा शहद मिक्स करके तो खा लिया करें। ये टोटली अप टू यू कि आप लोगों को कैसे जो है ना वो ईजी लगता है। बाकी ये है कि सबसे आसान तरीका यही है कि इसको पानी में पकाकर पी लीजिए, लेकिन दोनों तरफ से ज़बरदस्त तरीके से जो है ना आपको बेनिफिट देने वाला है। और इंशाल्लाह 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 आपको ये सांस से रिलेटेड, गले से रिलेटेड, नाक से रिलेटेड कोई भी इशू होगा तो ये मेरी जो रेमेडीज़ हैं दोनों, जो मेरे दोनों तरीके हैं इस एक ज़बरदस्त मैजिकल इंग्रेडिएंट के थ्रू, तो आपको हर तरह की बीमारी से निजात मिलने वाली है इंशाअल्लाह। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मैं आपके लिए ऐसे अच्छा काम करती आऊँ। और अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।